आज हमारे पास में 3116 क्लास डी एम्पलीफायर आया है रिपेयर होने के लिए। भैया बोल रहा था इसमें प्रॉब्लम पानी की है, तो पानी चला गया इसमें। तो हम चेक करने वाले हैं सबसे पहले डिस्प्ले पे 5 वोल्ट पहुंच रहे हैं या नहीं पहुंच रहे। तो मीटर की मदद से हमने चेक किया तो 5 वोल्ट डिस्प्ले पे जा रहे हैं, लेकिन डिस्प्ले में कुछ अलग ही प्रकार के डिजिट आ रहे हैं, बंद चालू हो रहा है। तो हमने जब चेक किया है तो इसमें जो चारों तरफ आईसी के ऊपर कार्बन जमा हुआ था, कार्बन जमने की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही थी। तो हमने धो लिया है और इस प्रकार से आप रिजल्ट देख सकते हो। अब हम आपको इसे चेक करके दिखा देते हैं।